realme c21y अनबॉक्सिंग। देखो अंदर क्या है। मोबाइल है, सावन है और क्या था, किसने कहा था माटी। नहीं, मजाक किया था, बात दो। इसमें मोबाइल है। तो देखिए, अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। कैसा लुक है, क्या क्या मिलता है और क्या क्या नहीं मिलता है। वैसे अब इसमें तो कवर नहीं दिया यार, कमाल करते हो। 8 वाट चार्जिंग, टाइप सी। उसके बाद सेट को चलो ओपन करते हैं। बैक साइड तो अच्छा है। ये स्क्रीन भी बहुत अच्छा है, बड़ा भी है। गेम खेलने में मज़ा आएगा क्योंकि इसकी 464 है। 4 GB रैम, 64 GB फुल मेमोरी। इसमें इसमें देते हैं कवर। कवर नहीं दिया यार, कमाल करते हो। सब में तो रियलमी का कवर आता है, इसमें क्यों नहीं दिया? दाम कम है इसलिए हो भी सकता है। लेकिन इस चीज़ में एक खास चीज़ मुझे लगा। लो प्राइस में जो 4 GB रैम देता है, 64 GB फुल मेमोरी और प्रोसेसर G85, बहुत हार्ड है, बहुत हार्ड। देखिए, सेट पूरा ओपन हो गया है। अब कैमरा चेक कर लेंगे हम लोग। तो पहले ओपन करो, कैमरा खोलो, सेटअप कर लो कैमरा का। लोकेशन अलाउ कर दो। ओ भाई साहब, कैमरा तो बहुत अच्छा है, देखो। चलो सेल्फी कैमरा भी देख लेते हैं। ओ भाई साहब, ओपी वाला सेल्फी।